देखो इसकी कोई एक कोयल काम नहीं कर रही है। इंजन लाइट भी जल रही है, गाड़ी रेस करने फुड़फुड़ा रही है, मार रही है, नहीं हिल रही है। इसका पलक और कोयल देखना पड़ेगा। ये देखो पलक का क्या हालत कर दिया। 2017 मॉडल है ये, 2017 मॉडल गाड़ी है। पलक वलक